CEO and Group Editor of Network 18. Prime Minister Shri Narendra Modi, distinguished guests, ladies and gentlemen. It is my privilege to welcome you to the News 18 Rising India Summit. It is an honor that Prime Minister Narendra Modi is inaugurating this event, whose title, Rising India, is an unshakable affirmation that the best is yet to be. Much in the past 4 years has been driven by the passion of one man, the man who swept the nation off its feet and drummed home with a brute majority in 2014. The Chaiwala turned Prime Minister had a dream, the dream of a better, bigger, bolder India. And where does this all come from? Prime Minister Modi recently told us that he didn't like leaders of Western countries patronizingly putting their arms around leaders of emerging countries like India. So when he came to power, he broke protocol many times. He hugged Barack Obama, dropped in on Nawaz Sharif, and more recently hobnobbed with Shinzo Abe and Justin Trudeau on his own terms. In short, he likes to set the agenda. It's the same agenda that he likes to set along with party president Amit Shah to make Bharatiya Janata Party the winning election machine it has become over the past few years. Even if the BJP loses a state, it still forms the government. In fact, the joke is, agli bar IPL bhi BJP hi jeetegi. The idea is, you play to win, and sometimes you play to stay in the game, but never, never, ever give up. And PM Modi leads his team from the front, wears this attitude on his sleeves. Just when the Indian economy was cruising along in 2016, he warned black money hoarders in an interview to me September of the same year, declare your black money or you'll have to pay for it. Most turned a deaf ear. What followed is history and demonetization. Many economists predicted India would go to rack and ruin. But what transpired soon after demo was that the BJP swept Uttar Pradesh with an unprecedented 324 seats. India is now on the track to be the fastest growing economy in the world. Prime Minister, your vision is never captured in important looking PowerPoint presentations, but in small messages and things that have big impact. This could be providing sanitation for the poor and the underprivileged through the Swachh Bharat Abhiyan, or the Ujjwala scheme for underprivileged households, or a big book for children on how to deal with stress during examinations. You look at complex issues with the rare ability of a common man rooted in the real India. Ladies and gentlemen, Mr. Modi has deftly managed the issues of the rural poor and the aspirations of the urban middle class, even if not those wearing the suit boot. Mr. Modi, under your leadership, new infrastructure is being created at a rapid pace. Nearly all Indian households have bank accounts. Over a billion Indians own mobile phones, next only to China. The bankruptcy law and the planned recapitalization of banks are increasing optimism about the potential of higher economic growth. And later this year, we will sojourn again to the moon, this time with a lander and a lunar rover. More importantly, you have taken the India story global, giving the country a presence and power disproportionate the size of its economy. Your personal charm and oratorical might have taken your message to billions beyond the shores and connected Indians across the world. Your public rallies in India continue to draw huge crowds, and events globally betray a cult-like following. Such is the sweep of your appeal that I know of a six-year-old girl who wants to be an artist, a singer, and yes, the Prime Minister. Sir, Network 18 may be India's largest broadcast and digital company, but what makes us truly proud is that we are committed to the values of truthfulness, fairness, and integrity that are the hallmarks of our profession.
Today is an important milestone in our journey. All our general news channels are coming under the one common brand, News 18. Our credo, Hamari Pahunch, Aapki Taakat. Our reach is your strength. You can count on us. We have 21 news channels, the best global brands, CNBC, CNN, Forbes, and the most influential digital properties, News18.com, First Post, and Money Control. Our channels reach 67 crore people every month, and our digital properties notch up an equally impressive number. As we get closer to the high point of the evening, I am reminded of a quote from a famous rock star who said, "When I was younger, I knew I could do anything. I could even be the president if I wanted to, but that was such a stupid idea. I'd rather be a rock star." Modi ji maybe had a little bit of both. Ladies and gentlemen, I give you India's rock star Prime Minister, Narendra Modi. नेटवर्क 18 के ग्रुप एडिटर इन चीफ श्रीमान राहुल जोशी, देश विदेश से आए अतिथिगण, यहाँ उपस्थित मीडिया के सभी बंधु, देवी और सज्जनों, सबसे पहले आप सभी का बहुत बहुत आभार कि आपने मुझे राइजिंग इंडिया समिट में सम्मिलित होने का अवसर दिया। साथियों, जब हम राइजिंग इंडिया कहते हैं तो पहला भाव अंधेरे से उजाले की ओर जाने का आता है। हम जहां थे, जिस स्थिति में थे, उससे आगे बढ़ने, बेहतर भविष्य की ओर जाने का भाव स्वाभाविक उभर करके आता है। ये राइज करना, उदय होना, जब हम देश के संदर्भ में बोलते हैं तो उसका विस्तार बहुत व्यापक हो जाता है। सवाल ये कि फिर राइजिंग इंडिया क्या है? सिर्फ अर्थव्यवस्था की मजबूती राइजिंग इंडिया है? सेंसेक्स का रिकॉर्ड स्तर पर होना, ये राइजिंग इंडिया है? विदेशी मुद्रा भंडार रिकॉर्ड स्तर पर होना, क्या ये राइजिंग इंडिया है? या फिर रिकॉर्ड विदेशी निवेश आना, ये राइजिंग इंडिया है? साथियों, राइजिंग इंडिया का मेरे लिए मतलब है देश के 125 करोड़ लोगों के स्वाभिमान का राइज होना, देश के आत्मगौरव का राइज होना। जब इन्हीं 125 करोड़ लोगों की इच्छा शक्ति एकजुट हो जाती है, उनके संकल्प एक हो जाते हैं, तो असाध्य भी साध्य हो जाता है, असंभव भी संभव बन जाता है। एकजुट हुई यही इच्छा शक्ति आज न्यू इंडिया के संकल्प को पूरा कर रही है। भाइयों और बहनों, बहुत से देशों में ये अवधारणा रही है कि सरकार विकास को, परिवर्तन को लीड करे और नागरिक उसे फॉलो करे। पिछले 4 वर्षों में भारत में हमने ये स्थिति बदल दी है। अब देश का नागरिक, सामान्य नागरिक लीड करता है और सरकार उसे फॉलो करती है। आपने खुद देखा है कि कैसे इतने कम समय में स्वच्छ भारत मिशन एक जन आंदोलन बन गया है और मीडिया ने भी इसमें एक
पार्टनर की तरह भूमिका निभाई है। काले धन और भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई में देश के नागरिकों ने डिजिटल पेमेंट को अपना एक मजबूत हथियार बना रखा है। भारत आज डिजिटल पेमेंट करने वाले फास्टेस्ट ग्रोइंग मार्केट में से एक है। भ्रष्टाचार के खिलाफ सरकार की हर कार्रवाई को जिस तरह से लोगों का समर्थन मिलता है, वो भी इस बात का गवाह है कि देश को उसकी आंतरिक बुराइयों से मुक्ति दिलाने के लिए किस तरह लोगों ने कमर कस रखी है। हमारे राजनीतिक विरोधी चाहे जो बोले, लेकिन देश के लोगों की इसी प्रेरणा की वजह से सरकार बड़े फैसले ले सकी और उन्हें लागू करके दिखाया। जिन फैसलों की सिफारिश दशकों पहले की गई थी, लेकिन उन्हें फाइलों में दबाकर रखा गया, जो कानून दशकों पहले पास हुए लेकिन भ्रष्ट तंत्र के दबाव में लागू नहीं किए गए, उन्हें भी इस सरकार ने लागू किया और अब इन्हीं कानूनों के आधार पर बड़े स्तर पर कार्रवाई हो रही है। फ्रेंड्स, भारत में जो ट्रांसफॉर्मेशन शिफ्ट आ रहा है, वे अपने नागरिकों की वजह से आ रहा है, उनकी इच्छा शक्ति की वजह से आ रहा है। यही इच्छा शक्ति देश के लोगों में, देश के क्षेत्रों में असंतुलन का भाव भी कम कर रही है। देवी और सज्जनों, चाहे देश का उदय हो या फिर किसी समाज और व्यक्ति का, अगर बराबरी का भाव नहीं होगा तो न संकल्प सिद्ध होंगे और न ही समाज। और इसलिए अगर एक विजन के तौर पर देखें तो हमारी सरकार राष्ट्रीय स्तर पर असंतुलन के इस भाव को खत्म करने का निरंतर प्रयास कर रही है। इसका परिणाम क्या आता है, ये मैं नेटवर्क 18 के दर्शकों को एक वीडियो के माध्यम से अनुभव कराना चाहता हूं। ये 4x4 के कमरे में आप कितनी देर खाना पकाएंगे? 5 से 10 सेकंड? ये महिलाएं यहाँ पीढ़ियों से खाना पकाती आई हैं। आंख से आंसू आ जाता था और बच्चा लोग का पढ़ाई करने के लिए दिक्कत भी होता था। भले बुखार हो या खांसी, लकड़ी काटने जाना है तो जाना है। बारिश में या तो भीगी लकड़ियों को जलाना है या बच्चों को भूखा ही सुलाना है। अब आग जला तो घंटे आग जल नहीं जलती, वे तो मूल की लकड़ी। पर देश की 3.5 करोड़ महिलाओं को इन यातनाओं से आजाद कराया उज्ज्वला योजना ने। जब से गैस लिया तब से बहुत आराम है, वो जल्दी खाना बन जाता है। चूल्हे पे बासन जल जाते थे, इस पे बासन नहीं जलते हैं। अब उसमें सबसे छुटकारा मिल गया, अब ठीक है, अपना जब मर्जी बना ले खाना। ना जात देखा, ना धर्म, ना गांव देखा, ना शहर, जिसका ये हक था उन्हें मिली उज्ज्वला। बहुत समय बचता है, साड़ी कुर्ते चिकन का काम हम लोग करते हैं, 20-25 रुपए, पहले नहीं बना पाते थे, बना लेते आराम से। और आगे कुल 8 करोड़ महिलाओं को धुएं में खाना नहीं पकाना पड़ेगा। उज्ज्वला योजना का बहुत आभार करते हैं, इन्होंने हमें इस योजना का लाभ दिया और इससे हमारे आदिवासी एरियो में बहुत प्रगति हुई है। चूल्हा मिल गया तो मुझे बहुत आराम हो गई खाना बनाने में, नहीं तो ऐसे बहुत तकलीफ होती थी, अब कोई तकलीफ नहीं। महिलाओं का सशक्तिकरण करने के लिए उनकी जिंदगी बदलनी पड़ती है, जैसे उज्ज्वला ने बदली है। फ्रेंड्स, उज्ज्वला सिर्फ रसोई ही नहीं बल्कि करोड़ों परिवारों की तस्वीर बदल रही है।
ये हमारी सामाजिक व्यवस्था में एक बड़ा असंतुलन खत्म कर रही है। फ्रेंड्स, आपके यहां आने से पहले मैं आज दिन भर मणिपुर में था। साइंस कांग्रेस का उद्घाटन, फिर स्पोर्ट्स यूनिवर्सिटी का शिलान्यास, उत्तर पूर्व के लिए महत्वपूर्ण अनेक योजनाएं आज शुरू की गई। प्रधानमंत्री के तौर पर ये मेरा नॉर्थ ईस्ट का 28वां या 29वां दौरा था। आप सोचिए, आखिर ऐसा क्यों? क्यों हमारी सरकार का जोर पूर्वी भारत पर, उत्तर पूर्व पर इतना ज्यादा है? जो लोग सोचते हैं कि हम वोट के लिए ऐसा कर रहे हैं, वो देश की जमीन से ही नहीं, लोगों के दिलों से भी कट चुके हैं। साथियों, पूर्वी भारत का इमोशनल इंटीग्रेशन और डेमोग्राफिक डिविडेंड, उसे ध्यान में रखा जाता बहुत जरूरी है, और इसलिए हमारी सरकार एक्ट ईस्ट एंड एक्ट फास्ट फॉर इंडिया ईस्ट के मंत्र पर चल रही है। और जब मैं एक्ट ईस्ट कहता हूं तो उसका विस्तार सिर्फ उत्तर पूर्व के राज्यों तक सीमित नहीं है, बल्कि ये पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल, उड़ीसा भी शामिल है। देश का यह वो हिस्सा रहा है जो विकास की दौड़ में पीछे रह गया था। इसकी एक बड़ी वजह थी इस क्षेत्र के विकास को लेकर एक उदासीनता। इस क्षेत्र में सैकड़ों प्रोजेक्ट या तो शुरू ही नहीं हुए या फिर दशकों से बीच में ही अटके रहे। हमारी सरकार ने इस असंतुलन को खत्म करने और अधूरी परियोजनाओं को, अटकी हुई परियोजनाओं को पूरा करने का काम शुरू किया। आप ये जानकर हैरान होंगे कि असम में महत्वपूर्ण गैस क्रैकर प्रोजेक्ट 31 सालों से लंबित था। हमने सरकार में आने के बाद इस परियोजना पर फिर से काम शुरू किया। आज बहुत तेजी के साथ उत्तर प्रदेश के गोरखपुर, बिहार के बरौनी और झारखंड के सिंदरी में बरसों से बंद पड़े फर्टिलाइजर प्लांट्स को खोलने का काम किया जा रहा है। इन प्लांट्स को गैस जगदीशपुर से हल्दिया तक बिछाई जा रही गैस पाइपलाइन से मिलने वाला है। यही पाइपलाइन पूर्वी भारत के प्रमुख शहरों में गैस पाइपलाइन पर आधारित उद्योगों का पूरा इकोसिस्टम भी विकसित करेगी। यह हमारी सरकार का प्रयास था कि ओडिशा में पारादीप ऑयल रिफाइनरी के काम में तेजी आई और अब पारादीप विकास का द्वीप बनने की ओर अग्रसर हुआ है। ये भी हमारी ही सरकार का प्रयास था कि असम और अरुणाचल को जोड़ने वाले और रणनीतिक तौर पर बहुत ही महत्वपूर्ण डोला सादिया पुल का काम तेज गति से पूरा हुआ। चाहे वो रोड सेक्टर हो या रेल सेक्टर हो, हर तरफ से पूर्वी भारत में इंफ्रास्ट्रक्चर को निरंतर बल दिया जा रहा है। सरकार वाटर वेज को बढ़ावा देने का काम कर रही है। वाराणसी और हल्दिया के बीच वाटरवे का विकास यहां के औद्योगिक ट्रांसपोर्ट को बदलने में बहुत बड़ी भूमिका निभाएगा। कनेक्टिविटी को बढ़ावा देने के लिए उड़ान योजना के तहत पूर्वी भारत में 12 नए एयरपोर्ट्स का निर्माण किया जा रहा है और इसमें 6 एयरपोर्ट नॉर्थ ईस्ट में बन रहे हैं।
अभी कुछ दिन पहले आपने देखा होगा कि सिक्किम में पहली बार कॉमर्शियल फ्लाइट लैंड हुई है। जब नए ऑल इंडिया इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज की बात आई, जब नए इंडियन एग्रीकल्चर रिसर्च इंस्टीट्यूट की बात आई, तो हमारी सरकार ने पूर्वी भारत को प्राथमिकता दी। महात्मा गांधी जी की कर्मभूमि पूर्वी चंपारण मोतिहारी में एक केंद्रीय विश्वविद्यालय की स्थापना भी इस सरकार ने ही की है। साथियों, सरकार द्वारा शुरू की गई योजनाओं से इन इलाकों में रोजगार के लाखों नए अवसर बन रहे हैं। दिल्ली दूरस्थ, हम सुनते आए थे दिल्ली दूरस्थ, ये दिल्ली दूरस्थ की अवधारणा से अलग हमने दिल्ली को पूर्वी भारत के दरवाजे पर ले जाकर के खड़ी कर दी है। हम सबका साथ सबका विकास के मंत्र के साथ देश के हर भूभाग को विकास की मुख्य धारा में शामिल कर रहे हैं। साथियों, मैं आपको एक मैप दिखाना चाहूंगा। ये मैप इस बात का गवाह है कि पिछले 4 वर्षों में किस तरह से पूरे देश में एक बड़ा असंतुलन खत्म हुआ है और पूर्वी भारत के गांव रोशन हुए हैं। मैं अक्सर जिक्र करता हूं कि स्वतंत्रता के बाद देश में 18,000 गांव ऐसे थे जहां तक बिजली नहीं पहुंची थी। आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि इनमें से लगभग 13,000 गांव पूर्वी भारत के थे। इन 13,000 गांवों में से भी 5,000 गांव सिर्फ और सिर्फ नॉर्थ ईस्ट के थे। इन गांवों तक बिजली पहुंचाने का कार्य आज पूर्णता पर पहुंचा है, बल्कि अब तो हर घर को बिजली कनेक्शन से जोड़ने के लिए हमारी सरकार ने सौभाग्य योजना भी शुरू की है। इस पर सरकार 16,000 करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च कर रही है। पूर्वी भारत के लोगों की जिंदगी में आई ये रोशनी आइसोलेशन टू इंटीग्रेशन का यही रास्ता ही राइजिंग इंडिया की चमक को और प्रखर करेगा। साथियों, कॉरपोरेट जगत में एक बात प्रचलित है कि यू कांट मैनेज व्हाट यू कांट मेजर। हमने भी न सिर्फ इस मंत्र को अपनी कार्य पद्धति में अपनाया है, बल्कि इसे हम और भी आगे लेकर के गए हैं। मेजर टू मैनेज एंड मैनेज टू क्रिएट मास मूवमेंट। जब मास मूवमेंट बनता है, जब व्यापक स्तर पर सरकार और जनता की भागीदारी होती है, तो उसके रिजल्ट भी बेहतरीन होते हैं, दूरगामी होते हैं। मैं आपको देश के हेल्थ सेक्टर का उदाहरण दूंगा। हम हेल्थ सेक्टर को मल्टी सेक्टोरल तरीके से आगे बढ़ाते हुए इसमें 4 पिलर्स पर ध्यान दे रहे हैं। प्रिवेंटिव हेल्थ, एफोर्डेबल हेल्थ केयर, सप्लाई साइड इंटरवेंशन, मिशन मोड इंटरवेंशन। हमने इन 4 विषयों पर एक साथ फोकस किया है। देश में हेल्थ केयर के लिए सिर्फ हेल्थ मिनिस्ट्री हो और वो अकेली ही काम करती रहे, तो इससे सिर्फ साइलोस बनते हैं, सॉल्यूशन नहीं निकलते हैं। हमारा प्रयास रहा है नो साइलोस ओनली सॉल्यूशंस। जनता जनार्दन से जुड़े इस अभियान में हेल्थ मिनिस्ट्री के साथ साथ इन विषयों से जुड़े अन्य मंत्रालयों को, स्वच्छता मंत्रालय, आयुष मंत्रालय, मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल एंड फर्टिलाइजर्स, उपभोक्ता मंत्रालय और महिला एवं बाल विकास मंत्रालय को भी हमने एक साथ जोड़ा है। इस तरह से हमने सबको साथ मिलाकर निर्धारित गोल की ओर आगे बढ़ने का प्रयास किया है।
अगर मैं पहले पिलर यानी प्रिवेंटिव हेल्थ केयर की बात करूं तो ये सबसे सस्ता भी और सबसे आसान भी। हम सब जानते हैं कि स्वस्थ जीवन के लिए स्वच्छता सबसे पहली आवश्यकता है और इसी पर बल देते हुए हमने पेयजल और स्वच्छता मंत्रालय को एक्टिवेट किया। इसका परिणाम देखिए कि 2014 तक पूरे भारत में 6.5 करोड़ शौचालय थे, यानी 1947 से 2014 तक, लेकिन अब 13 करोड़ घरों में शौचालय है, यानी 2 गुनी बढ़ोतरी हुई है। आज देश में सैनिटेशन कवरेज 38% से बढ़कर करीब करीब 80% हो चुकी है। यह बढ़ोतरी भी 2 गुना से ज्यादा है। और अब 1981 में आप देखिए ये 1% था, आज वो 78 पहुंचा है और 2014 तक ये 39 था। काम का स्केल और रफ्तार इसका आप अंदाज लगा सकते हैं। स्वच्छता अभियान के साथ ये संदेश भी घर घर पहुंचा है कि गंदगी अपने साथ बीमारियों को लेकर आती है, जबकि स्वच्छता रोगों को दूर भगाती है। प्रिवेंटिव हेल्थ केयर के रूप में योग ने नए सिरे से अपनी पहचान को स्थापित किया है। आयुष मंत्रालय के एक्टिवेट होने की वजह से योग आज दुनिया भर में एक मास मूवमेंट बन रहा है। इस बजट में हम वेलनेस सेंटर लेकर आए हैं। सरकार का प्रयास देश की हर बड़ी पंचायत में हेल्थ वेलनेस सेंटर बनाने का है। इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम पर हमने विशेष जोर दिया है। हमारी सरकार आने से पहले देश में टीकाकरण का वृद्धि दर सिर्फ 1% थी, जो आज बढ़कर 6.7% हो चुकी है। साथियों, प्रिवेंटिव हेल्थ केयर के साथ ही हेल्थ केयर का एफोर्डेबल होना भी जरूरी है। हेल्थ केयर एक्सेसिबल हो और एफोर्डेबल भी हो, जन सामान्य के लिए सस्ता और सुलभ हो, इसके लिए भी हमने कई कदम उठाए हैं। हमने मिनिस्ट्री ऑफ केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स को एक्टिवेट किया, जो इस दिशा में काम कर रही है। देश भर में 3000 से अधिक जन औषधि केंद्र खोले गए हैं, जहां 800 से ज्यादा दवाइयां कम कीमत पर उपलब्ध कराई जा रही है। हृदय रोगियों को स्टैंड कम कीमत पर मिले, इसके लिए हमने उपभोक्ता मंत्रालय को एक्टिवेट किया और उसने इस पर विशेष पहल की, जिसका परिणाम है कि आज हार्ट स्टैंड की कीमत 85% तक कम हो गई है। जो पहले 1 रुपए में था, आज 15 पैसे हो गया है। इसके साथ ही नी इम्प्लांट्स की कीमतों को भी नियंत्रित किया जा गया है, जिसमें इसके दाम में 50-70% तक की गिरावट आई है। इस बजट में हमने एक और बड़ी योजना का ऐलान किया है और वो है आयुष्मान भारत। आयुष्मान भारत से देश के गरीब से गरीब व्यक्ति को बहुत बड़ी मदद मिलने वाली है। लगभग 10 करोड़ परिवार यानी करीब 45 से 50 करोड़ नागरिक इलाज की चिंता से मुक्त हो जाएंगे। अगर उनके परिवार में कोई बीमार पड़ता तो 1 साल में 5 लाख रुपए का खर्च भारत सरकार और इंश्योरेंस कंपनी मिलकर के उसको भुगतान करेगी।
साथियों, हेल्थ सेक्टर का तीसरा बड़ा पिलर है सप्लाई साइड इंटरवेंशन। स्वास्थ्य के साथ जो आवश्यकताएं जुड़ी हैं उसे भी सुनिश्चित करने के लिए हमारी सरकार लगातार प्रयास कर रही है। देश में और खासतौर पर गांवों में डॉक्टर्स की कमी महसूस की जाती है, इससे निपटने के लिए हमारी सरकार ने मेडिकल सीटें बढ़ाई है। साथियों, 2014 में जब हमारी सरकार बनी थी तो मेडिकल में 52,000 अंडर ग्रेजुएट और 30,000 पोस्ट ग्रेजुएट सीटें थी। अब देश में 85,000 से ज्यादा अंडर ग्रेजुएट और 46,000 से ज्यादा पोस्ट ग्रेजुएट सीटें हो गई है। इसके अलावा देश भर में नए एम्स और आयुर्वेद विज्ञान संस्थान की स्थापना की जा रही है। इसके अलावा हर 3 संसदीय सीटों के बीच एक मेडिकल कॉलेज के निर्माण की योजना भी आगे बढ़ रही है। इन प्रयासों का सीधा लाभ हमारे युवाओं के साथ ही देश की गरीब जनता को भी मिलेगा। नर्सिंग और पैरामेडिकल के क्षेत्र में भी ह्यूमन रिसोर्स को बढ़ाने के लिए काम किया जा रहा है। मेडिकल प्रोफेशनल बढ़ेंगे तो एफोर्डेबिलिटी और एक्सेस भी बढ़ेगा। फ्रेंड्स, हेल्थ सेक्टर का चौथा और बहुत महत्वपूर्ण पिलर है मिशन मोड इंटरवेंशन। कुछ चैलेंजेस ऐसे होते हैं जिनके लिए मिशन मोड में काम करने की जरूरत होती है और तभी उन चैलेंजेस से निपटने में मदद है और उनके परिणाम देखने को मिलते हैं। देश में माताओं और बच्चों का स्वास्थ्य बेहतर हो, वो बीमारियों से मुक्त रहे, स्वस्थ और सशक्त रहे, इसके लिए हमने महिला एवं बाल विकास मंत्रालय को इसके साथ जोड़ा, एक्टिवेट किया। इसके तहत आज कई कार्यक्रम हमने इनिशिएट किए हैं, आगे बढ़ाए हैं। प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान और प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के तहत माँ और शिशु का उचित पोषण सुनिश्चित किया जा रहा है। पिछले हफ्ते अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर राष्ट्रीय पोषण अभियान की शुरुआत भी की गई है। देश को स्वस्थ बनाने की दिशा में यह सबसे नया और बड़ा कदम है। जब बच्चों और माताओं को सही पोषण मिलेगा तो उनका बेहतर स्वास्थ्य भी सुनिश्चित होगा। मैं मानता हूं वन साइज डज नॉट फिट फॉर ऑल, इसलिए हमारी सरकार ये सुनिश्चित कर रही है कि हर क्षेत्र, हर सेक्टर का यूनिक डेवलपमेंट मॉडल विकसित हो। साथियों, मैं आपको एक वीडियो के माध्यम से देश भर की खुशियों में भागीदार बनाना चाहता हूं। आपने जो लोगों के चेहरे पर खुशी देखी है वो मेरे लिए राइजिंग इंडिया है। घरों में रहना पसंद है, हमारे गांवों में, हमारे गरीब घरों में तो तुम कभी कभार ही आती हो। रात को सारी रात अंधेरा, टार्चों से देखना है, दिया जलाना है और दुगना तिगने पैसे का, चार गुना ज्यादा का डीजल जलाते हैं हम। और रात होले मना होता है, चिंता थके की हो की ना हो, लाइन तो थकले मैं रास्ता गोटे रास्ता तो मैंने मानव बिल्कुल हाजवा हो थके। लाइट नहीं थे, लू बनने से लोग परेशान होते थे, दिन में यहाँ फ्रिज वगैरह नहीं चलते थे। भारत के हजारों गांव की तकदीर से अंधेरे के इस अभिशाप को मिटाया भारत सरकार ने, और चाहे पहाड़ हो या जंगल, हर रुकावट को पार कर केवल 3 साल में देश के 16,492 गांवों को बिजली पहुंचाई। कई गांवों ने तो पहली बार बिजली देखी। हजारों सुविधाएं पे होगी रही, कोई मोहरे तो सोच ही नहीं थी जो को आप कम हो गए। लाइट आउन से मोहरे खेती के अंदर इतना प्रोग्रेस हो गया कि बात छोड़ दो साहब। हीटर भी चला सकेंगे, फ्रिज वगैरह भी यूज कर सकेंगे, टेलीविजन भी चला सकेंगे। हमारे यहाँ पहले लाइट नहीं थी, अब पहले हम दिया से पढ़ते थे, अब लाइट आ गई है इसलिए हम लाइट से पढ़ते। कहाँ तक पढ़ोगे, क्या बनोगे बड़े हो के? बड़े हो गए अधिकारी बनेंगे। गरीब को एम्पावर करने के लिए उन्हें पावर देना पड़ता है, और वही करके दिखाया भारत सरकार ने।
आखिर ये बदलाव कैसे आया? आपको याद होगा कि 6 साल पहले जुलाई में ग्रिड फेल होने से देश अंधेरे में डूब गया था। जो हुआ वो एक सिस्टम का, शासन तंत्र का ब्रेकडाउन था। साइलोस की यह स्थिति थी कि एक समय ऊर्जा मंत्रालय को नहीं पता होता था कि कोयला मंत्रालय का रोड मैप क्या है, न्यू एंड रिन्यूएबल एनर्जी मंत्रालय का पावर मिनिस्ट्री के साथ कोई समन्वय नहीं था। साइलोस तोड़कर सॉल्यूशन निकालने का यह कार्य देश के पावर सेक्टर में भी बहुत व्यापक तरीके से हो रहा है। आज भारत की ऊर्जा सुरक्षा के बेस्ट सॉल्यूशन के लिए पावर मिनिस्ट्री, रिन्यूएबल एनर्जी मिनिस्ट्री और कोल मिनिस्ट्री एक यूनिट के रूप में काम कर रहे हैं। कोयले से हम एनर्जी सिक्योरिटी मिलती है तो रिन्यूएबल एनर्जी हमारी आने वाली पीढ़ियों के बेहतर भविष्य के निर्माण के लिए हमें सस्टेनेबल एनर्जी दे सकती है। यही कारण है कि हम पावर शॉर्टेज से पावर सरप्लस की तरफ, नेटवर्क फेलियर से नेट एक्सपोर्टर की तरफ बढ़ रहे हैं। सरकार के प्रयासों से वन नेशन वन ग्रिड का सपना भी साकार हुआ है। साथियों, हार, हताशा, निराशा का वातावरण कभी किसी देश को आगे नहीं ले जा सकता। आपने भी देखा है कि पिछले 4 वर्षों में देश के लोगों में, देश को चलाने वाली व्यवस्थाओं में किस तरह का एक हौसला पैदा हुआ है, एक भरोसा आया है। जो परिवर्तन लोग अपने सामने देख रहे हैं, अपने जीवन में देख रहे हैं, उससे हर भारतीय में ये विश्वास आया है कि 21वीं सदी का भारत अपनी कमजोरियों को छोड़कर, अपने बंधनों को तोड़कर भारत आगे बढ़ सकता है। एक भारत श्रेष्ठ भारत के सपने को सच कर सकता है। लोगों का यह प्रबल विश्वास ही राइजिंग इंडिया का आधार है। भाई और बहनों, यही वजह है कि आज पूरा विश्व भारत के इस उदय को, राइजिंग इंडिया को मान दे रहा है, सम्मान दे रहा है। पहले की सरकार के 10 वर्षों में जितने राष्ट्राध्यक्ष और राष्ट्र प्रमुख भारत आए और जितने पिछले 4 वर्षों में भारत आए, उसकी तुलना ही अपने आप में काफी कुछ कह जाती है। पहले की सरकार में औसतन 1 साल में विश्व के जितने बड़े नेता आते थे, अब उसके तकरीबन 2 गुने राष्ट्राध्यक्ष और राष्ट्र प्रमुख प्रति वर्ष भारत आ रहे हैं। ये राइजिंग इंडिया कि एक ऐसी तस्वीर है जिस पर हर हिंदुस्तानी को गर्व होगा। साथियों, भारत ने सिर्फ अपने ही नहीं बल्कि पूरे विश्व के विकास को एक नई दिशा दी है। भारत आज पूरे विश्व में सोलर क्रांति का नेतृत्व कर रहा है। आपने देखा है कि किस तरह 5 दिन पहले इंटरनेशनल सोलर अलायंस का सफलतापूर्वक आयोजन किया गया। इस सम्मेलन में लॉन्च किए गए दिल्ली सोलर एजेंडा को लागू करने के लिए 60 से ज्यादा देशों ने अपनी सहमति जताई है। क्लाइमेट चेंज जैसे विषय में भारत का यह प्रयास 21वीं सदी में संपूर्ण मानवता की सबसे बड़ी सेवाओं में से एक है। साथियों, बीते 4 वर्षों में जिस तरह अंतर्राष्ट्रीय जगत में भारत का प्रभाव बढ़ा है, उसके लिए एक समझी बूझी रणनीति के तहत निरंतर कार्य किया गया है। भारत ने दुनिया को संदेश दिया है
शांति का, विकास का, सस्टेनेबल डेवलपमेंट का भारत ने बड़े बड़े समूहों, चाहे संयुक्त राष्ट्र या G20, ऐसे विषय उठाए हैं जो पूरे विश्व को प्रभावित करते हैं। आतंकवाद सिर्फ एक देश या एक क्षेत्र की समस्या नहीं, बल्कि दुनिया के हर देश के लिए एक चुनौती है। इस बात को भारत ने ही अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर स्थापित किया है। अलग अलग देशों में काले धन का प्रवाह और भ्रष्टाचार किस तरह विश्व के विकास में बाधक है, इफेक्टिव फाइनेंशियल गवर्नेंस के लिए चुनौती बना हुआ है, ये विषय भी भारत ने ही सबसे पुरजोर तरीके से उठाया है। साथियों, ये भारत का ही आत्मविश्वास है कि जहां पूरा विश्व 2030 तक टीबी को खत्म करने के लिए कार्य कर रहा है, हमने उससे भी 5 वर्ष पहले यानी 2025 तक टीबी की बीमारी से मुक्ति पाने की ठान ली है। मुझे पूरा विश्वास है कि भारत 2025 में पूरी दुनिया को ये लक्ष्य हासिल करके दिखा देगा। फ्रेंड्स, दुनिया के लिए आज इंडिया राइजिंग सिर्फ 2 शब्द नहीं है, ये 2 शब्द 125 करोड़ भारतीयों की उस ताकत का प्रतीक है जिसे आज पूरी दुनिया स्वीकार कर रही है। यही वजह है कि जिन संस्थाओं की सदस्यता के लिए भारत बरसों से प्रयास कर रहा था, वो इसे अब हासिल होने लगी है। मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजिम MTCR में शामिल होने के बाद भारत वासेनार अरेंजमेंट और ऑस्ट्रेलिया ग्रुप में भी शामिल हो चुका है। इंटरनेशनल ट्रिब्यूनल फॉर द लॉ ऑफ द सी के चुनाव में, इंटरनेशनल मैरिटाइम ऑर्गेनाइजेशन के चुनाव में, यूनाइटेड नेशन इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल के चुनाव में भारत को विजय प्राप्त हुई है। इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जिस तरह भारत को जीत मिली, उसकी तो दुनिया भर में चर्चा हुई है। साथियों, ये भारत के बढ़ते प्रभाव का ही असर है कि जब यमन में संकट आता है, भारत अपने नागरिकों को वहां से सुरक्षित निकाल रहा होता है, तो अन्य देशों से भी भारत से मदद के लिए अपील करते हैं। और आपको गर्व होगा ये सुनकर के कि उस संकट के दौरान भारत ने दुनिया के 48 कंट्री के लोगों को सुरक्षित बाहर निकाल करके उनके देशों में पहुंचाया। डिप्लोमेसी में मानवीय मूल्यों को सबसे ज्यादा महत्व देने वाली हमारी नीति ने दुनिया को एहसास कराया है कि भारत सिर्फ अपने हित के लिए ही नहीं, बल्कि वैश्विक मानवता के लिए भी काम कर रहा है। सबका साथ सबका विकास का हमारा मंत्र देश की सीमाओं के दायरे में बंधा हुआ नहीं है। आज हम आयुष्मान भारत के लिए ही नहीं, बल्कि आयुष्मान विश्व के लिए भी कार्य कर रहे हैं। योग और आयुर्वेद को उसे लेकर के दुनिया भर में जो जागरूकता आ रही है, वो भी राइजिंग इंडिया का ही एक प्रतिबिंब है। साथियों, अगर अर्थव्यवस्था की बात करूं तो पिछले 3-4 वर्षों में भारत ने अपने साथ ही पूरी दुनिया की इकोनॉमिक ग्रोथ को मजबूती दी है। जो देश वर्ल्ड GDP का केवल 3% हिस्सा है, वो आज वर्ल्ड इकोनॉमी की ग्रोथ में 7 गुना ज्यादा कंट्रीब्यूट कर रहा है। जितने भी मैक्रो इकोनॉमिक पैरामीटर हैं, इन्फ्लेशन, करंट अकाउंट डेफिसिट, फिस्कल डेफिसिट, GDP ग्रोथ, इंटरेस्ट रेट, FDI इनफ्लो, भारत सभी में आज अच्छा परफॉर्म कर रहा है। आज विश्व में भारत के संदर्भ में जो बातें होती हैं, वो आशा और विश्वास के साथ होती है, पूरे भरोसे के साथ होती है। यही वजह है कि तमाम रेटिंग एजेंसियां भारत की रेटिंग में
सुधार कर रही है। आज दुनिया की टॉप 3 प्रोस्पेक्टिव होस्ट इकोनॉमीज में भारत का नाम लिया जाता है। एफडीआई कॉन्फिडेंस इंडेक्स में भारत को टॉप 2 इमर्जिंग मार्केट परफॉर्मर्स में बताया जाता है। अंगटार की वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट में भी भारत को दुनिया के फेवरेट एफडीआई डेस्टिनेशन में से एक बताया गया है। वर्ल्ड बैंक की ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की रैंकिंग में भी हमने सिर्फ 3 साल में 42 अंकों का सुधार किया है। वर्ष 2017-18 में तीसरे क्वार्टर में भारत ने 7.2% की विकास दर हासिल की है। अर्थव्यवस्था के जानकार कह रहे हैं कि यह रफ्तार अभी और बढ़ेगी। साथियों, 2014 के पहले देश के टैक्स सिस्टम की पहचान थी इन्वेस्टर्स के लिए अनफ्रेंडली, अनप्रिडिक्टेबल, नॉन ट्रांसपेरेंट। अब उस स्थिति में परिवर्तन आ रहा है। जीएसटी ने भारत को दुनिया के सबसे बड़े इकोनॉमिक मार्केट में से एक के तौर पर स्थापित किया है। साथियों, सरकार गरीब, निम्न मध्यम वर्ग, मध्यम वर्ग के एस्पिरेशंस को समझते हुए होलिस्टिक अप्रोच के साथ काम कर रही है। इस बजट में हमने रिवाइटलाइजिंग इंफ्रास्ट्रक्चर एंड सिस्टम इन एजुकेशन यानी राइज RISE नाम से एक नई योजना शुरू करने की घोषणा की है। इसके तहत हमारी सरकार अगले 4 साल में देश के एजुकेशन सिस्टम को सुधारने के लिए 1,00,000 करोड़ रुपया खर्च करने जा रही है। सरकार देश में वर्ल्ड क्लास 20 इंस्टीट्यूट्स ऑफ एमिनेंस बनाने पर भी काम कर रही है। हायर एजुकेशन से जुड़े प्राइवेट और पब्लिक इंस्टीट्यूट के साथ हम मिलकर काम कर रहे हैं। इस मिशन के तहत पब्लिक सेक्टर के चुने हुए 10 संस्थानों को 10,000 करोड़ रुपए की आर्थिक मदद भी दी जाएगी। इसी तरह देश के नौजवानों में सेल्फ एम्प्लॉयमेंट और विशेषकर MSME सेक्टर में काम कर रहे उद्यमों को बढ़ावा देने के लिए हम स्टैंड अप इंडिया, स्टार्टअप इंडिया, स्किल इंडिया मिशन जैसे कार्यक्रम चला रहे हैं। विशेषकर प्रधानमंत्री मुद्रा योजना नौजवानों और महिलाओं के सशक्तिकरण का बहुत बड़ा माध्यम बन रही है। जब से ये योजना शुरू हुई है तब से लेकर के अब तक 11 करोड़ से ज्यादा लोन हमारी सरकार ने स्वीकृत किए हैं। लोगों को बिना गारंटी 5,00,000 करोड़ रुपए का कर्ज दिया गया है। इस वर्ष के बजट में भी हमने 3,00,000 करोड़ रुपए का मुद्रा लोन देने का तय किया है। अगर इन सारे प्रयासों को एक बूके के तौर पर देखें तो ये कार्य मिडिल क्लास और अर्बन यूथ के एस्पिरेशंस को पूरा करने वाले और रोजगार के नए अवसर बनाने वाले साबित हो रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि विकास की मुख्य धारा में पीछे छूट गया चाहे कोई व्यक्ति हो या क्षेत्र, जब वो तेज गति से आगे बढ़ेगा, उसकी शक्तियां उसके संसाधनों के साथ न्याय होगा, तो राइजिंग इंडिया की स्टोरी भी और सशक्त होगी। आखिर में मैं आपके मीडिया समूह को 2022 और संकल्प से सिद्धि की यात्रा के बारे में फिर याद दिलाना चाहता हूं। क्या आपके ग्रुप ने कोई संकल्प लिया? क्या कोई रोडमैप तैयार किया? क्या इस बारे में सोचा कि हम ऐसा क्या करें जो 2022 में न्यू इंडिया के सपने को पूरा करने में मदद करेगा? भारत आजादी के 75 साल मनाएगा 2022 में। उस सुनहरी पल हमारे परिश्रम से, हमारी योजनाओं से, हमारे समर्पण से अभिषिक्त हो, यह हम सबका सपना होना चाहिए। और मुझे बहुत खुशी होगी अगर आपका ग्रुप कोई चैलेंज स्वीकारे, अपने संकल्प को अपने चैनलों पर प्रमोट करे, उसका फॉलोअप भी दिखाएं। और यहां पर कई लोग ऐसे बैठे हैं जो अपने अपने संस्थानों में भी इस काम को लेकर के आगे बढ़ा सकते हैं, कुछ न कुछ कर सकते हैं। 125 करोड़ देशवासी ईश्वर का ही रूप है और देश की प्रत्येक संस्था को, प्रत्येक इकाई को राष्ट्र कल्याण के लिए
राष्ट्र निर्माण के लिए, विकास की यात्रा को आगे बढ़ाने के लिए संकल्पबद्ध होकर के काम करने की आवश्यकता है। आपके जो भी संकल्प हो उसके लिए मेरी अनेक अनेक शुभकामनाएं हैं। एक बार फिर आप सभी का हृदय से बहुत बहुत धन्यवाद। Ladies and gentlemen, the man who is the heart and soul of Rising India, Prime Minister Shri Narendra Modi. Rising India is just a journey, एक यात्रा है, मंजिल New India है, और उस मंजिल पे हम पहुंचेंगे by 2022 under your leadership. Thank you very much, Mr. Prime Minister, for gracing this occasion. Ladies and gentlemen, the Prime Minister of India, Shri Narendra Modi. I'd like to request the audience to kindly stay seated as the Prime Minister leaves the venue. The SPG clearance procedure will take a few minutes, and I would kindly request your cooperation. The exits will be shut right now till the Prime Minister exits the building, and soon after that, the exits will be opened for your convenience. Dinner is being served both in this hall as well as in Mumtaz, which is the adjoining hall. I want to once again remind you, day 2 of Rising